उसी से न्यूट्रल बैक मिल जाएगा। तो अब हमने यहाँ पे इन्वर्टर का कनेक्शन जोड़ दिया और यहाँ पे भी आ गया, अभी इसी वायर के थ्रू अगले वायर में आ गया, अगले स्विच में आ गया, अगले स्विच में इसी से इस फैन में आ गया। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने घर पे स्विच बोर्ड के अंदर इन्वर्टर के कनेक्शन कर सकते हैं आसानी से। इसके अंदर सिर्फ आपको ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो मेन सप्लाई है और इन्वर्टर की सप्लाई है उन दोनों को आपस में टच